बसमरिम हिस्सा नंबर अठारह में हमने पढ़ा था कि जब हज़ूर अक्रम सल्ह वसम ने सुर नजम की आयात तिलावत की तो सब के सब जो वहाँ पे मशरकिन मक् थे वो भी उस तिलावत में इस तरह महव हो गए कि वो सब के सब सजदे में गिर पड़े लेकिन जब बाद में उन्हें एहसास हुआ कि कलाम इलाही के जलाल ने उनकी लगाम मोड़ दी और वो ठीक वही काम कर बैठे जिसे मिटाने और ख़त्म करने के लिए उन्होंने एडी से चोटी तक का ज़ोर लगा रखा था और उसके साथ ही इस वाक़े में गैर मौजूद मश्रकिन ने उन पर हर तरफ से अताब और मलामत की बौछाड़ शुरू की तो उनके हाथ के तोते उड़ गए और उन्होंने अपनी जान छुड़ाने के लिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर यह इफ़रा पर दराजी की और यह झूठ गड़ा के आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके बुतों का जिक्र इज्जत और एहतराम से करते हुए ये कहा था कि ये बुलंद पाया देवियां हैं और उनकी शफात की उम्मीद की जाती है हालांकि ये सरी झूठ था जो महज़ इसलिए गाड़ लिया गया था कि ताकि नबी अक्रम सलील्ह वम के साथ सजदा करने की जो गलती हो गई है उसके लिए एक माकूल उज़र पेश किया जा सके और जाहिर है कि जो लोग नबी अक्रम सलील वम पर हमेशा झूठ घटते और आपके खिलाफ हमेशा दसीसाकारी और अफ्रापरदाजी करते रहते थे वो अपना दामन चाने के लिए इस तरह का झूठ क्यों ना घटते बहर मश्रकिन के सैदा करने के इस वाके की खबर हबशा के माजरीन को भी मालूम हुई लेकिन अपनी असल सूरत से बिल्कुल हट कर यानी उन्हें यह मालूम हुआ कि कुरेश मुसलमान हो गए हैं चुनाचे उन्होंने शवाल ने मक्का वापसी की राह ली लेकिन जब इतने करीब आ गए कि मक्का एक दिन से भी कम फासले पर रह गया तो हकीकत हाल आश्कार हुई उसके बाद कुछ लोग तो सीधे हबशा पलट गए और कुछ लोग छुप छुपाकर या कुरेश के किसी आदमी की पनाह लेकर मक्के में दाखिल हुए इसके बाद इन मुआजरीन पर खसूसन और मुसलमानों पर अमूमन कुरेश का जुल्म व सितम तशद्द और बढ़ गया और उनके खानदान वालों ने उन्हें खूब सताया क्योंकि कुरेश को उनके साथ नजाशी के उसने सलूक की जो खबर मिली थी उस पर वो नहायत तो थे नाचार रसूल सल वसलम ने सबक राम रजील्ला को फिर हिजरत हबशा का मशवरा दिया लेकिन ये दूसरी हिजरत पहली हिजरत के मुकाबले में अपने दामन में ज्यादा मुश्किल लिए हुए थी क्योंकि इन कि बार कुरेश कोशिश को नाकाम बनाने का तैयार किए हुए थे लेकिन मुसलमान इनसे कहीं ज्यादा साबित हुए और अल्लाह ने उनके लिए सफर आसान बना दिया चुनाचे वो कुरेश की गिरफ्त में आने से पहले ही हबशा के पास पहुंच गए इस दफा कुल बयासी या तिरासी मर्दों ने हिजरत की हजरत अमार की हिजरत मुख्त मुख्तल है और अठारह या उन्नीस औरतों ने अलामा मंसूर रहमुल्ला ने जज्म के साथ औरतों की तादाद अठारह लिखी है मश्रकिन को सख्त कलक था कि मुसलमान अपनी जान और अपना दामन दीन बचा कर एक पुरान जगह भाग गए हैं लिहाजा उन्होंने अमर बिन आस रजील त और अब्दुल्ला बिन रबी को जो गहरी सूझबूझ के मालिक थे और अभी मुसलमान नहीं हुए थे एक अहम सफारती मुहिम के लिए मुंतखब किया और इन दोनों को नजाशी को बतरीकों की खिदमत में पेश करने के लिए बेहतरीन तोहफे और हदये देकर हबशा रवाना किया इन दोनों ने पहले हबशा पहुँच कर बतरीकों को तहफ पेश किए यानी कि जो वजीर और मशीर थे उनको तहव पेश किए गए फिर उन्होंने अपने इन दलाल से आगाह किया कि जिन बुनियाद पर वो मुसलमानों को हफशा से निकलवाना चाहते थे जब उनके वजीरों ने इस बात से तकाफ इतफाक कर लिया तो वो नजाशी को मुसलमानों के निकाल देने का मशवरा देंगे तो ये दोनों नजाशी के हजूर हाजिर हुए और तोहफे तहब पेश करके अपना मुद्दा यूँ अर्ज किया कि ए बादशाह आपके मुल्क में हमारे कुछ नासमझ नौजवान भाग आए हैं उन्होंने अपनी कौम का दीन छोड़ दिया है लेकिन आपके दीन में भी दाखिल नहीं हुए हैं बल्कि एक नया दीन ऐजाद कर लिया है जिसे हम जानते हैं ना आप हमें आपकी खिदमत में उन्हीं की बाबत उनके वालदेन चचाओं और कुंबे कबीले के मायदीन ने भेजा है मकसद ये है कि आप उन्हें उनके पास वापस भेज दें क्योंकि वो लोग इन पर सबसे ऊँची निगाह रखते हैं और उनकी खामी और ताब के सबाब को बेहतर तौर पर समझते हैं जब ये दोनों अपना मुद्दा अर्ज कर चुके तो उनके वजीरों ने कहा कि बादशाह सलामत ये दोनों ठीक ही कह रहे हैं आप उन नौजवानों को इन दोनों के हवाले कर दें ये दोनों उन्हें उनकी कौम और उसके मुल्क में वापस पहुँचा देंगे लेकिन नजाशी ने सोचा कि इस को गहराई से खंगालना और इसके तमाम पहलुओं को सुनना जरूरी है चुनाचे मुसलमानों को बुला भेजा मुसलमान यह तैयार करके उसके दरबार में आए कि हम सच ही बोलेंगे ख्वा नतीजा कुछ भी हो जब मुसलमान आ गए तो नजाशी ने पूछा ये कौन सा दीन है जिसकी बुनियाद पर तुमने अपने कौम से आलहदगी इख्तियार कर ली है लेकिन मेरे दीन में भी दाखिल नहीं हुए हो और ना उन उन ही के दिन में किसी के दीन में दाखिल हुए हो मुसलमानों के हजरत जाफ़र बिन नबी तालब रजी अल्लाह ताली उन्होंने कहा कि ए बादशाह सलामत हम ऐसी कौम थे जो जहलीत में मुबतला थी हम बुद पूजते थे मुर्दार खाते थे बदकारियाँ करते थे कराबतदारों से ताल्लुक़ तोड़ते थे हम सायों से बदसलूकी करते थे और हम में से ताकतवर कमज़ोर को खा रहा था हम इसी हालत में थे कि अल्लाह ने हम ही में से एक रसूल भेजा उस कि आली नस्बी सच्चाई अमानत और पाक दामनी हमें पहले से मालूम थी उसने हमें अल्लाह की तरफ बुलाया और समझाया कि हम सिर्फ एक अल्लाह को मानें और उसी की इबादत करें और उसके सिवा जिन पत्थरों और बुतों को हमारे बाप दादा पूछते थे उन्हें छोड़ दें हम तो उसने हमें सच बोलने अमानत अदा करने कराबत जोड़ने पड़ोसी से अच्छा सलूक करने और कारी और खून रेजी से बाज रहने का हुक्म दिया और फवाहिश में मु, म, मु, मुलवस होने झूठ बोलने यतीम का माल खाने और पाक दामन औरतों पर झूठी तोहमत लगाने से मना किया उसने हमें यह भी हुक्म दिया कि हम सिर्फ अल्लाह की इबादत करें उसके साथ किसी को शरीक न करें उसने हमें नमाज रोज़ा और ज़क़़त का हुक्म दिया इसी तरह हजरत जाफर रजील्ला तलाम के काम गिनाए फिर कहा कि हमने उस पे को सच्चा माना उस पर ईमान लाए और उसके लाए हुए दीन ने खुदाबंदी में उसकी पैरवी की चुनाचे हमने सिर्फ अल्लाह की इबादत की उसके साथ किसी को शरीक नहीं किया और जिन बातों को उस पैगम्बर ने हराम बताया उन्हें हराम माना और जिन बातों को उसने हलाल बताया उन्हें हलाल जाना इस पर हमारी कौम हमसे बिगड़ गई उसने हम पर मितम किया और हमें हमारे दीन से फेरने के लिए फितने और सजाओं से दो चार किया ताकि हम अल्लाह की इबादत छोड़ कर बुत परस्ती की तरफ पलट जाएं और जिन गंदी चीज़ों को हलाल समझते थे उन्हें फिर हलाल समझने लगें जब उन्होंने हम पर यह बहुत कहर वुलम किया ज़मीन हमारे ऊपर तंग कर दी गई और हमारे दरमियान और हमारे दिन के दरमियान रोग बनकर खड़े हो गए तो हमने आपके मुल्क की राह ली और दूसरों पर आपको तरजीह देते हुए आपकी पनाह में रहना पसंद किया और ये उम्मीद की कि बादशाह आपके पास हम पर जुल्म नहीं किया जाएगा नजाशी ने कहा वो पैगम्बर जो कुछ लाए हैं उसमें से कुछ तुम्हारे पास हैजरत जाफर रजी अल्लाह तन ने कहा हाँ नजाशी ने कहा ज़रा मुझे भी पढ़ कर सुनाओ हजरत जाफर रजील्ला तन ने सूर मरियम की इब्तदाई आयात तिलावत फरमाई नजाशी इस कदर रोया कि उसकी दाढ़ी तर हो गई नजाशी के तमाम अस्कफ़ भी हज़रत जाफ़र रज़ी अल्लाह तु की तलावत सुनकर इस कदर रोए कि उनके सहीफे तर हो गए फिर नजाशी ने कहा कि ये कलाम और वो कलाम जो हज़रत ईसी लेकर आए थे दोनों में एक ही शमदान से निकले हुए हैं इसके बाद नजाशी ने अमर बिन आस और अब्दुल्ला बिन रबी को मुखातब करके कहा कि तुम दोनों चले जाओ मैं इन लोगों को तुम्हारे हवाले नहीं कर सकता और ना यहाँ उनके खिलाफ कोई चाल चली जा सकती है इस हुक्म पर वो दोनों वहाँ से निकल गए लेकिन फिर अमर बिन आस ने अब्दुल्ला बिन रबी से कहा खुदा की कसम कल इनके मुतलक ऐसी बात लाऊंगा कि इनके हर याली की जड़ काट कर रख दूँगा अब्दुल्ला बिन रबी ने कहा नहीं ऐसा ना करना इन लोगों ने अगरचा हमारे खिलाफ किया है लेकिन बहरहाल हमारे अपने ही कुंबे कबीले के लोग हैं मगर अमर आस अपनी राय पर अड़े रहे अगला दिन आया तो अमर बिन आस ने नजासी से कहा बादशाह सलामत ये लोग ईसा इबन मरियम के बारे में एक बड़ी बात कहते हैं इस पर नजैशी ने मुसलमानों को फिर बुलाया भेजा वो पूछना चाहता था कि हजरत ईसा स्ल्लाम के बारे में मुसलमान क्या कहते हैं इस दफ़ा मुसलमानों को घबराहट हुई लेकिन उन्होंने तय किया कि सच ही बोलेंगे नतीजा ख्वा कुछ भी हो चुनाचे जब मुसलमान नजैशी के दरबार में हाजिर हुए और उसने सवाल किया तो हज़रत जाफर रजील ने फरमाया हम ईसा के बारे में वही बात कहते हैं जो हमारे नबी अक्रम सलम देकर आए हैं यानी हज़रत सलाम अल्लाह के बंदे उसके रसूल उसकी रूह और उसका वो कलमा है जिसे अल्लाह ने कमारी पाक दामन हज़रत मरियम सलाम की तरफ इल्का किया था इस पर नजाशी ने ज़मीन से एक तिनका उठाया और बोला खुदा की कसम जो कुछ तुमने कहा है हज़रत हज़रतसी इससे इस तिनके के बराबर भी बढ़ करना थे इस पर वज़ीरों ने हूं की आवाज़ लगाई नजाशी ने कहा कि अगरजा तुम लोग हूं कहो इसके बाद नजाशी ने मुसलमानों से कहा जाओ तुम लोग मेरे कलमों में अमन व दामन से हो जो तुम्हें गाली देगा उस पर तावान लगाया जाएगा मुझे गवारा नहीं कि तुम में से किसी आदमी को सताऊं और उसके बदले मुझे सोने का पहाड़ मिल जाए इसके बाद उसने अपने हाशिया नशीनों से मुखातिब होकर कहा इन दोनों को उनके हदिये वापस कर दो मुझे इनकी कोई ज़रूरत नहीं खुदा की कसम अल्लाह ताला ने जब मुझे मेरा मुल्क वापस किया था तो मुझसे कोई रिश्वत नहीं ली थी कि मैं इसकी राह में रिश्वत लूँ अल्लाह ने मेरे बारे में लोगों की बात कबूल न की थी कि मैं अल्लाह के बारे में लोगों की बात मानूँ उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह तआला अल्लाना जिन्होंने इस वाक़े को बयान किया कहती हैं कि उसके बाद वो दोनों अपने हदय तोहफे लिए बेआबरू होकर वापस चले गए और हम नजाशी के पास एक अच्छे मुल्क में एक अच्छे पड़ोसी के जेर साया मुकीम रहे ये इबनसाक की रवायत है दूसरी सीरत नगारों का बयान है कि नजाशी के दरबार में अमर बिनास रजी अल्लाह तौन की हाजरी जंग बदर के बाद हुई थी बाद लोगों ने तदबीक की यह सूरत बयान की है कि हज़रत अमर बिनास रजील्ला नजाशी के दरबार में मुसलमानों की वापसी के लिए दो मरतबा गए थे लेकिन जंग बदर के बाद की हादरी के केमन में जाफर रहा और नजाशी के दरमियान सवाल जवाब की जो तफसी बयान की जाती हैं वो तकरीबन वही हैं जो इब्न इसहाक़ ने हजरत अफशा के बाद की हाजरी के सिलसिले में बयान की हैं फिर इन सवाल के मजामी में वाज होता है कि नजाशी के पास ये मामला भी पहली बार पेश हुआ था इसलिए तरजीह इस बात को हासिल है कि मुसलमानों को वापस लाने की कोशिश सिर्फ एक ही बार हुई थी और वो हिजरत अफशा के बाद थी बारश्रकीन की चाल नाकाम हो गई और उनकी समझ में आ गया कि वो अपने जज्ब अदावत को अपने दायरा इख्तीार ही में आसूदा कर सकते हैं लेकिन उसके नतीजे में उन्होंने एक खौफनाक बात सोचनी शुरू कर दी दर हकीकत उन्हें अच्छी तरह एहसास हो गया था कि इस मुसीबत से निपटने के लिए अब उनके सामने दो ही रास्ते रह गए हैं या तो रसूल सल्ह् वसलम को तब्लीग से बज़ोरे ताकत रोक दिया या फिर आपके वजूद ही का सफाया कर कर दें लेकिन दूसरी सूरत हद दर्जा मुश्किल थी क्योंकि अबू अब आप के मुहाफ़ थे और मशरकिन के अजाइम के सामने अहनी दीवार बने हुए थे इसलिए यही मुफीज समझा गया कि अबू तालब से दो दो बातें हो जाएं इस तजवीज़ के बाद कुरेश अबू तालब के पास हाजिर हुए और बोले अः अबू तालब आप हमारे अंदर सन शर्फ और आज़ाज एजाज़ के मालिक हैं हमने आपसे गुजारिश की कि अपने भतीजे को रोकिए लेकिन आपने नहीं रोका आप याद रखें हम इसे बर्दाश्त नहीं कर सकते कि हमारे आबाओ अजदाद को गालियाँ दी जाएँ हमारे अकलो फहम को हिमाकत जदा करार दिया जाए और हमारे खुदाओं की ऐब चीनी की जाए आप रोक दीजिए वरना हम आपसे और इनसे ऐसी जंग छेड़ देंगे कि एक फरीक का सफाया होकर रहेगा अबू तालब पर इस जोरदार धमकी का बहुत ज़्यादा असर हुआ और उन्होंने रसोल्ला सल्ला वसलम को बुलाकर कहा भतीजे तुम्हारी कौम के लोग मेरे पास आए थे और ऐसी ऐसी बातें कह गए हैं अब मुझ पर और ख़ुद पर अपने आप पर रहम करो और इस मामले में मुझ पर इतना बोझ ना डालो जो मेरे बस से बाहर हो ये सुनकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने समझा कि अब आपके चचा भी आपका साथ छोड़ देंगे और वह भी आपकी मदद से कमज़ोर पड़ गए हैं इसलिए फरमाया चा जान खुदा की कसम अगर ये लोग मेरे दाने हाथ में सुर और बाएँ हाथ में चाँद रख दें कि मैं इस काम को इस हद तक पहुँचाए बगैर छोड़ दूँ कि या तो अल्लाह उसे गालिब कर दे या मैं इसी में फना हो जाऊं तो नहीं छोड़ सकता इसके बाद आपकी आंखें अशबार हो गईं आप रो पड़े और उठ गए जब वापस होने लगे तो अबू तालब ने पुकारा और सामने तशरीफ लाए तो कहा भतीजे जाओ जो चाहो कहो खुदा की कसम मैं तुम्हें कभी भी किसी भी वजह से छोड़ नहीं सकता और उसके बाद अबू तालब ने यह अशार कहे खुदा वो लोग तुम्हारे पास अपनी जमीयत समेत भी हरगिज़ नहीं पहुंच सकते यहाँ तक कि मैं मट्टी में दफन कर दिया जाऊँ तुम अपनी बात खुलम खुला कहो तुम पर कोई कदगन नहीं तुम खुश हो जाओ और तुम्हारी आँखें इससे ठंडी हो जाएं पिछली धमकी के बावजूद जब कुरैश ने देखा कि रसूलुल्लाह रसोल्ला वसल्लम अपना काम किए जा रहे हैं तो उनकी समझ में आ गया कि अबू तालब रसोल्ला वसल्लम को छोड़ नहीं सकते बल्कि इस बारे में कुरेश से जुदा होने और उनकी अदावत मोल लेने को तैयार हैं चुनाचे वो लोग वलीद बिन मगैरा के लड़के अमारा को हमरा लेकर अबू तालब के पास पहुँचे और उनसे यूँ अर्ज़ किया अयाबो तलब यह कुरेश का सबसे बांका और खूबसूरत नौजवान है आप इसे ले लें इसकी दीयत और नसरत के आप हकदार होंगे आप इसे अपना लड़का बना लें ये आपका होगा और आप अपने इस भतीजे को हमारे हवाले कर दें जिसने आपके आबाव अजदाद के दीन की मुखालफत की है आपकी कौम का शराजा मुंतशर कर रखा है और उनके अकलों को हिमाकत से दो चार बतलाया है हम उसे कत्ल करेंगे बस ये एक आदमी के बदले एक आदमी का हिसाब है अबू तालब ने कहा खुदा की कसम कितना बुरा सौदा है जो तुम लोग मुझसे कर रहे हो तुम अपना बेटा मुझे देते हो कि मैं उसे खिलाऊं पिलाऊं पालू पोसूँ और मेरा बेटा मुझसे तलब करते हो कि उसे कत्ल कर दो खुदा की कसम ये नहीं हो सकता इस पर नौफल बिन अब्द मुनाफ का पोता मुतम बिन अद्दी बोला खुदा की कसम अबू तालब तुम तुम्हारी कौम ने इंसाफ की बात कही है और जो सूरत तुम्हें नागवार है इससे बचने की कोशिश की है लेकिन मैं देखता हूं कि तुम उनकी किसी बात को कबूल नहीं करना चाहते जवाब में अबू तालब ने कहा बखुदा तुम लोगों ने मुझसे इंसाफ की बात नहीं की है बल्कि तुम भी मेरा साथ छोड़कर मेरे मुखालफ लोगों की मदद पर तुले बैठे हो तो ठीक है जो